ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଏମ୍ଏସ୍ ପେଣ୍ଟର। ଏହି ଅଧ୍ୟାୟରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ କିଛି ଶିଖିଲ। କ'ଣ ତୁମେ ମନେ ପକାଇ ପାରିବ କି ଏମ୍ଏସ୍ ପେଣ୍ଟ ଅଧ୍ୟାୟରେ ତୁମେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଲ? ଏମ୍ଏସ୍ ପେଣ୍ଟର ଏହି ଅଧ୍ୟାୟରେ ତୁମେ କମାଣ୍ଡ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଲ, ଯେମିତିକି କପି ପେଷ୍ଟ, କଟ୍ ପେଷ୍ଟ ଏବଂ ଆଣ୍ଡୋ ଏବଂ ରେଡୋ ବିଷୟରେ ଶିଖିଲ। ତୁମେ ଏମ୍ଏସ୍ ପେଣ୍ଟରେ ଟାଇପ୍ କରିବା ବ୍ୟତୀତ ତୁମେ ଟାଇପ୍ କରିଥିବା ଟେକ୍ସଟର ଫର୍ମାଟିଂ କିପରି କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖିଲ। କ'ଣ ତୁମକୁ ମନେ ଅଛି କି ତୁମର ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫରେ ଫର୍ମାଟିଂର କେଉଁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ବ୍ୟବହାର କରିଥିଲ? ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟରେ ଫର୍ମାଟିଂ କରିବାର ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ, ଯେମିତିକି ଲେଖାର ଷ୍ଟାଇଲକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା, ଲେଖାର ସାଇଜକୁ ବଡ଼ କିମ୍ବା ଛୋଟ କରିବା, ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ୍, ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଏବଂ ଏହା ବ୍ୟତୀତ ତୁମେ ଲେଖାର କଲର୍କୁ କେମିତି ଚେଞ୍ଜ କରିବ ତାହା ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିଲ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପେଣ୍ଟର ଅଧ୍ୟାୟରେ କେଉଁ ସମସ୍ତ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିଲ? ତୁମେ ପେଣ୍ଟର ଏହି ଅଧ୍ୟାୟରେ ବହୁତ ନୂଆ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ଚିତ୍ର ତିଆରି କରିଲ, ଯେମିତିକି ଓଭାଲ ଟୁଲ୍, ରାଉଣ୍ଡେଡ୍ ରେକ୍ଟାଙ୍ଗଲ, କର୍ଭ ଟୁଲ୍, ପେନସିଲ୍ ଟୁଲ୍ ଏବଂ ବ୍ରଶ ଟୁଲ୍, ଏବଂ ସେହି ଟୁଲ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିଲ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ପେନସିଲ୍ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ତୁମେ ପେନସିଲ୍ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମର ପେନ୍ ସିଟ୍ରେ ଯେକୌଣସି ଚିତ୍ର କରିପାରିବ, ଯେମିତିକି ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍ ତିଆରି କରିପାରିବ, ଓଭାଲ୍ ତିଆରି କରିପାରିବ କିମ୍ବା କିଛି ଲେଖିପାରିବ, ଏବଂ ତୁମେ ପେନସିଲ୍ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ବହୁତ କାମ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ବ୍ରଶ ଟୁଲ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ଆମର ଚିତ୍ରକୁ ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ କରିବା ପାଇଁ ବ୍ରଶ ଟୁଲ୍ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ, କାରଣ ବ୍ରଶ ଟୁଲ୍ର ଭିତରେ ବହୁତ ପ୍ରକାରର ବ୍ରଶ ଗୁଡ଼ିକ ରହିଥାଏ, ଯାହାକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଚିତ୍ର ତିଆରି କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଯାଅ ଏବଂ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ପେଣ୍ଟ ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାହା ଶିଖିଛ ତାହାର କିଛି ଭାଗ ଏହି ଅଧ୍ୟାୟରେ ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କର, ତାପରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫରେ ଲେଖାର ଷ୍ଟାଇଲକୁ କେମିତି ଚେଞ୍ଜ କରିବ ଦେଖାଅ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଲେଖାର ଷ୍ଟାଇଲକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ କେଉଁ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ? ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଏହା କରିବା ପାଇଁ ଫଣ୍ଟ ଫ୍ୟାମିଲି ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଯାଅ ଏବଂ ଟେକ୍ସଟର ଲେଖାର ଷ୍ଟାଇଲକୁ ଚେଞ୍ଜ କର। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ତୁମେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଫଣ୍ଟ ଷ୍ଟାଇଲକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏଭଳି ଭାବରେ
तुम्हें चाहूंतिबा लाइन किंबा पाराग्राफ को प्रथमे सिलेक्ट करो। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉन्ट फैमिली ऑप्शन पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाख को नै कटे थरो क्लिक करो। एहिठार तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार फॉन्ट स्टाइल रहिछि। एहिठारु तुम इच्छा मुताबिक जेकोणसी गोटे स्टाइल को बाछो एवं ताहाकु सिलेक्ट करो। एबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करिथिबा फॉन्ट स्टाइल अनुजाई तुम्हारा फॉन्ट रो स्टाइल चेंज हो जाइछि। एही परि भाबरे तुम्हें फॉन्ट फैमिली ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तापरे तुम्हें समस्ते तुम्हारा टेक्स्ट रो कलर को चेंज करो। कौन तुम्हें कहि परिबो तुम्हें टेक्स्ट रो कलर को केमिति चेंज करिबो। टेक्स्ट रो कलर को चेंज करिबा पई तुम्हें कलर पैलेट किंबा कलर बॉक्स रो व्यवहार करिबो। वर्तमान जाओ एवं तुम्हारा टेक्स्ट रो कलर को चेंज करो। जदि तुमको कोनोसी असुविधा हेउची तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान फॉन्ट कलर को चेंज करिबा पई प्रथमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करो जहाँ फॉन्ट कलर को तुम्हें चेंज करने चाहूँ। यह भाव सिलेक्ट करो। एहा परे कलर पैलेट को जाई गोटे कलर को सिलेक्ट करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा लाइन किंबा पाराग्राफ रो कलर चेंज हो जाइछि। एबे सेई भली पुनर्बार आ गोटे लाइन को सिलेक्ट करो। एहा परे तुम्हारा कर्सर को कलर पैलेट को नै आ गोटे कलर को सिलेक्ट करो एवं तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा लाइन रो फॉन्ट कलर चेंज हो जाइछि। एही बोली भाबरे तुम्हें फॉन्ट कलर ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें बोल्ड इटालिक एवं अंडरलाइन रो अभ्यास करिबो। कौन तुम्हें कहि परिबो बोल्ड इटालिक एवं अंडरलाइन ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करा जाए। बोल्ड ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट को बोल्ड माने गाढ़ा एवं मोटा करी परिबो। तुम्हें इटालिक रो व्यवहार करी तुम्हारा टेक्स्ट को बंका किंबा टेढ़ा करी परिबो एवं अंडरलाइन ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें टेक्स्ट रो तले लाइन अर्थात गारो आनी परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते तुम्हारा पेंट सीट रे एही सबु ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउची तेबे एहा करिबा पई तुमको देखा जाइथिबा वीडियो रो सहाय्य नियो। वर्तमान बोल्ड इटालिक एवं अंडरलाइन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें प्रथम लाइन टी को सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एई भली भाबरे प्रथम लाइन टी को सिलेक्ट करो। एहा परे एहा को बोल्ड करिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेटिंग बार रे बी लिखा जाइथिबा बोल्ड ऑप्शन पाखो को नै कोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा लाइन रो टेक्स्ट गुड़िक बोल्ड हो जाइछि अर्थात गाढ़ा एवं मोटा हो जाइछि। सेई भली परवर्ती लाइन टी को सिलेक्ट करो। एही भली भाबरे परवर्ती लाइन टी को सिलेक्ट करो। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को आई लिखा जाइथिबा इटालिक ऑप्शन पाखो को नै गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो टेक्स्ट गुड़िक
इटालिक अर्थात बंका होई जाई छी। सही परी परवर्ती लाइन टी को सिलेक्ट करो। एबळे भाबरे एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को यू लेखा जाइथिबा अंडरलाइन ऑप्शन पाखो को नै गटिए थरो क्लिक करो। एहा दर तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा लाइन न तळे गटिए गारो आसी जाइ छी। एही परि भाबरे तुम्हें एही तीनोटी ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तापरे जाओ एवं व्यू मेनू रो आउ किछि ऑप्शन गुडी करो अभ्यास करो जेमिति कि जूम रूलर एवं स्टेटस बार। कौन तुम्हें कही परिबो आमे जूम ऑप्शन रो व्यवहार काहे कि करू। आमे जूम ऑप्शन रो व्यवहार करी आम पेज रो साइज को बड़ किंबा छोट करी परिबा। वर्तमान तुम्हें समस्ते तुम्हारा पेज रो साइज को बढ़ाई 400% केमिति करिबो देखाओ एवं तापरे तुम्हारा पेज रो साइज को 100% को चेंज करो। पुनर्बार जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान जूम ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को नै व्यू मेनू को गटे थर क्लिक करो। एठारे तुम्हें देखि परिबो जूम इन जूम आउट ऑप्शन रही छी। जदि तुम्हें जूम इन ऊपर क्लिक करू छ तेबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा पेज रो साइज बड़ हो एवं यह को इठारे तले चेक करि परिबो एबे यह 400% होई जाई छी। जदि एहाकु कम करबा पई चाहिबो तेबे करि परिबो एवं एठारे तुम्हें पेज को चेक करि परिबो स्क्रॉल बार को बामरु डाणो करी किंबा एठारे ऊपरु तळको करी पेज को चेक करि परिबो। एबे एहाकु पूर्व अवस्था को आणिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को जूम आउट ऑप्शन पाखो को नै क्लिक करो एवं तुम्हें याकु 100% करो एवं एहा कोठे चेक करि परिबो तळे इठारे एहा 100% होई जाई छी। एही परि भाबरे तुम्हें जूम ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। जदि तुम्हें चाहिबो एठारे 100% लेखा जाइथिबा ऑप्शन ऊपर क्लिक करी एहाकु 100% मध्य करि परिबो। कौन तुम्हें कही परिबो रूलर कौन अटे। रूलर गटिए स्केल भली अटे जहा द्वारा आमे पेंट सीट रे चित्र करिबा समय रे तहार व्यवहार करी चित्रर दूरता एवं केते लंबा इत्यादि मापी परिबा। रूलर दुई प्रकारर अटे वर्टिकल एवं हॉरिजॉन्टल। वर्तमान तुम्हें समस्ते देखाओ रूलर को तुम्हें केमिति लुचाइबो एवं देखाइबो। पुनर्बार जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान रूलर ऑप्शन को लुचाइबा किंबा देखाइबा पई प्रथमे एबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा पेज रे रूलर देखा जाउ नाही। एथि पई प्रथमे व्यू मेनू को जाय गटे थर क्लिक करो। तापरे एठारे रूलर लेखा जेतिव ऑप्शन उपरे गटे थर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा पेज रे रूलर आसी जाई छी। एबळे भाबरे तुम्हें देखि परिबो एठारे रूलर आसी जाई छी। एबे एहाकु पुनर्बार लुचाया पई तुमको तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को नै पुनर्बार रूलर ऑप्शन उपरे क्लिक करिया पई हेबो।
एहा द्वारा तुम्हें देखी परिवो पुनर्बार तुम्हारा सीट रू रूलर हटिजबो। एही भली भाबरे तुम्हें रूलर ऑप्शन को व्यवहार करी परिवो। वर्तमान तुम्हें समस्ते किछि चित्र तैयारी करिवो। तुमको देखा जाइतिबा चित्र को देखो एवं कुह एही सब चित्र को तैयारी करिबा पई तुम्हें केउ टूल गुड़ी करो व्यवहार करिवो। एही चित्र को तैयारी करिबा पई तुम्हें कर्व टूल एवं ओवल टूल रो व्यवहार करिवो। वर्तमान तुम्हें समस्ते जाओ एवं एही चित्र को तैयारी करो। जदि किछि असुविधा हेउछि तबे तुम्हें एही वीडियो रो सहाय्य रे तैयारी करो। गोटिए रंगली रो चित्र तैयारी करिबा पई प्रथमे कर्व टूल को सिलेक्ट करो। या परे एही थारे एही भली भाबरे गोटिए लाइन टाणो एवं ता उपरे तुम्हारो कर्सर को रखी एही भली भाबरे या को बंका करो। या परे या को सिलेक्ट करिबा पई सिलेक्शन ऑप्शन को जाई रेक्टेंगुलर सिलेक्शन को सिलेक्ट करो एवं ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन को सिलेक्ट करो। या परे या को कॉपी करिबा पई प्रथमे सिलेक्ट करो ता परे कंट्रोल प्लस सी बटन को दबाओ कॉपी करिबा पई एवं पेस्ट करिबा पई कंट्रोल प्लस वी बटन को दबाओ। एबे रोटेट ऑप्शन पाखो को नै गटे थरो क्लिक करो एवं सेई थारु फ्लिप हॉरिजॉन्टल उपरे गटे थरो क्लिक करो। या परे या को आनी एठारे रखो जोंबले वीडियो देखा जाय छी। या परे पुनर्बार कर्व टूल को सिलेक्ट करो ता परे एठारे ई भली भाबरे गटिए लाइन टाणो जेंबळी वीडियो रे देखा जाय छी एवं या को ई भली भाबरे एठारे कर्व करो। से भली आउ गटिए लाइन एठारो ई भली भाबरे ए भली टाणो एवं ता परे कर्सर रखी ता को ई भली भाबरे बंकाओ। एबे आउ गटिए लाइन एठारो ए भली भाबरे ऊपर को टाणो एवं ताहा को कर्व करिबा पई ताहा उपरे कर्सर रखी एई भली भाबरे बाम को टाणो या द्वारा या बंका होई जिवो। से भली आउ गोटे लाइन एठारु तळ को टाणो एवं ताहा को एई भली भाबरे बंका करो। एहा परे एठारे एई भली भाबरे गोटे लाइन टाणो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। या परे या को एई भली भाबरे कर्व करो अर्थात बंका करो। ता परे या को कॉपी करिबा पई प्रथमे सिलेक्शन ऑप्शन को जाई या को क्लिक करो। ता परे या को सिलेक्ट करो एवं कॉपी करिबा पई प्रथमे कंट्रोल प्लस सी बटन को दबाओ। ता परे पेस्ट करिबा पई कंट्रोल प्लस वी बटन को दबाओ। या द्वारा से भली लाइन टे आसी जिवो इठारे। एबे या को आनी इठारे पूर्व लाइन पाखर इठारे रख। या परे तुम्हारा कर्सर को नै लाइन टूल को सिलेक्ट करो एवं एठारे गोटे छोटो लाइन टाणी एई दुईटी को जोड़ी दियो। एबे तुम्हारा कर्सर को नै पुनर्बार सिलेक्शन टूल को क्लिक करो एवं या को सिलेक्ट करो एवं ताहा को आनी एठारे पूर्व तयारी करथिवा चित्र पाखर इठारे रख। एई भली भाबरे या परे तुम्हारा कर्सर को नै एठारे प्रथमे कर्व टूल को सिलेक्ट करो। या परे एठारो गोटे लाइन एई भली भाबरे टाणो एवं ताहा को एई भली भाबरे कर्व करो अर्थात बंका करो। ता परे गोटे थरो बाहर क्लिक करो। ता परे आउ गोटे लाइन एठारे एई भली भाबरे टाणो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं ताहा को पूर्व परी इबळी ता उपरे कर्सर रखी ताहा को बंका करो। आउ गोटे लाइन इबळी बाबरे टाणो
जो भाई तुम भिडियो देखिपार ये भाव करोटे लाइन टाण एवं ताक भाव बंका कर एबे आउ गोटे लाइन एबे भाव टाण एबे या कोई भली भाव बंका कर जो भली वीडियो तुम्हें देखी पारु छो तापरे आउ गोटे लाइन एबे भाव तल को टाण एवं या को पूर्व पर या को मध्य बंका कर लाइन गुड़ी को कर्व अर्थात बंका करने तुमको यही लाइन उपरे तुम्हारा कर्सर रखी यार बाम बटन को दबाई ऊपर को किंबा तल को टाणी होई थाए एबे से भली आउ गोटे लाइन यार तलु ये ऊपर को टाण एवं ताकु कर्व कर जो भली तुम वीडियो रे देखी पारु छो से भली आउ गोटे लाइन यार ये भाव टाण एवं पूर्व लाइन सहित जड़ी दियो एवं ताकु ये भाव कर्व कर या परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को नहीं फिल विथ कलर ऑप्शन को क्लिक कर अर्थात सिलेक्ट कर या परे कलर बॉक्स वन रो कलर को परिवर्तन कर एवं एठारे गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा यह मध्य कलर फिल हो गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं एठारे क्लिक कर से भाई कलर पैलेट रु आउ गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं एठारे गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखिपार गोटे फुलर चित्र तैयारी हो तुम्हारा कर्सर को नहीं यार कलर पैलेट रु आउ गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं एठारे क्लिक कर यह भाव फुलर चित्रटी संपूर्ण हो तुम्हारा कर्सर को नहीं ओवल टूल को सिलेक्ट कर या परे कलर बॉक्स वन रो कलर को परिवर्तन कर एवं एठारे एबले भाबरे गोटे ओवल तैयारी कर एबे एही ओवल टी को कॉपी करिबा पई प्रथमे याकु सिलेक्ट कर सिलेक्ट करिबा पई प्रथमे सिलेक्शन ऑप्शन को जाई रेक्टेंगुलर सिलेक्शन को क्लिक कर तापरे एही ओवल टी को सिलेक्ट कर या परे कॉपी करिबा पई कंट्रोल प्लस सी बटन को दबाओ तापरे पेस्ट करिबा पई कंट्रोल प्लस वी बटन को दबाओ एबे एही ओवल टी को आनी एठारे रख जो भली वीडियो रे देखा जाइछि से भली आउ थरे पेस्ट कर आ गुटी ओवल आसी जिवो ता को आनी एठारे रख से भली आउ थरे पेस्ट कर आ गुटी ओवल से भली आसी जिवो एवं ताहा को आनी एठारे रख एबली भाबरे एठारे रख जो भली वीडियो तुम्हें देखी पारु छ से भली आउ थरे पेस्ट कर आउ गुटे ओवल आसी जिवो एवं ताहा को आनी एठारे रख मन रखिबो पेस्ट करिवा पई शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वी बटन को दबाइबा को हेबो से भली आउ थरे पेस्ट कर एवं ताहा को आनी एठारे रख से भली आउ थरे पेस्ट कर एवं ताहा को आनी एठारे रख एबे तुम्हारा कर्सर को नहीं फिल विथ कलर ऑप्शन को सिलेक्ट कर या परे कलर पैलेट रु गोटे कलर को बाछो एवं ताहा को आनी एठारे ओवल मध्यरे फिल करिबा पई गोटे थर क्लिक कर से भली आउ गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं एठारे फिल कर से भली आउ गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं एठारे फिल कर एवं से भली तुम्हें कलर पैलेट रु गोटे गोटे कलर को आनी एठारे ओवल गुड़िक भितर कलर को फिल कर परिबो जे भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो ए भली भाबरे कलर को फिल कर या परे तुम्हें तयारी करथिबा फुलर चित्र को कॉपी करबा पई प्रथमे सिलेक्शन ऑप्शन को जाई कटे थर क्लिक कर
तापरे एही फुलर चित्रटी को सिलेक्ट कर तापरे कॉपी करिबा पई कंट्रोल प्लस सी बटन को दबाओ एवं पेस्ट करिबा पई कंट्रोल प्लस वी बटन को गोटे थर दबाओ तुम्हें देखि परिबो सेई भली आउ गोटे फुलर चित्र तुम्हार ड्रॉइंग रे आसी जाई छी एबे एबे सेई फुलर चित्रटी को आनी एठारे रख एई भली भाबरे जे भली वीडियो रे देखि पारुछ से भली आउ थरे पेस्ट कर एठारे रोटेट ऑप्शन को जाई एठारे तुम्हें फ्लिप हॉरिजॉन्टल ऊपर क्लिक कर जहा द्वारा से फुलर चित्रटी लेउटी जीव या परे ताकु आनी एठारे रख जो भली वीडियो रे देखा जाई छी या परे आउ थरे पेस्ट कर एबे एठारे पेस्ट कला परे तुम्हे देखि परिबो एठारे गोटे फुलर चित्र आसी जाई से भली ताकु आनी तुम्हे एठारे तयारी करितिबा ओवल ऊपर ए भली भाबरे रख जे भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एबे एठारे प्रथमे तयारी करथिबा फुलर चित्र को सिलेक्ट कर तापरे रोटेट ऑप्शन को जाई तुम्हें सेठारो रोटेट राइट 90 डिग्री ऊपर क्लिक कर ए भले भाबरे रोटेट राइट 90 डिग्री ऊपर क्लिक कर एहा द्वारा चित्रडी रोटेट होई जीव एबे एहा को आनी एठारे रख एभली भावे गोटे रंगली चित्र तैयारी हो तुमको आगरे देखा जाइथिबा चित्र को तुम्हें केमिति तैयारी करिब तुम्हें एही चित्र को तैयारी करिबा पई कर्व टूल रो व्यवहार करिब एबे जाओ एवं एही चित्र को तुम्हें केमिति तैयारी करिब देखाओ जदि तुमको किछ असुविधा हेउछि तेबे तुमको देखा जाइथिबा वीडियो को देख गोटिए कोइंछर चित्र तयारी करिबा पई प्रथमे तुमार कर्सर किंबा पॉइंटर को कर्व टूल को नै याको सिलेक्ट करो एहा परे तुमार ड्रॉइंग शीट रे एबळी भाबरे गोटिए लाइन एबळी भाबरे टाणो या परे एहा को एबळी भाबरे कर्व अर्थात बंका करो एबळी भाबरे जे बळी वीडियो रे तुमे देखि पारुछ एहा परे तार तळे आ गोटिए लाइन एबळी करी टाणो जे बळी वीडियो रे देखि पारुछ एवं ता को एबळी भाबरे बंका करो ता परे आ गोटिए लाइन एठारे एभली भाबरे टाणो एवं ताको एभली भाबरे बंका करो एठारे तुम्हार कर्सर को रखी ऊपर को टाणो जहा द्वारा यह बंका होई जीवो यहा परे आउ गोटिए लाइन से भाई भाबरे एठारु एभली भाबरे टाणो तल को यही भाव टाण यापर यह भाव बंका कर तापर आउ गोटे लाइन यही भाव टाण एवं ताक भाव बंका कर यापर आउ गोटे लाइन यही भाव टाण एवं ताक भाव बंका कर से भली आ गोटे लाइन एभली भाबरे ऊपर को टाण एवं एहा को बंका कर बंका करिया पई या ऊपर तुम्हार कर्सर को रखी एभली भाबरे ऊपर को टाण एबे सिलेक्शन ऑप्शन को जाई रेक्टेंगुलर सिलेक्शन को क्लिक कर एवं करिथिबा चित्रटी को सिलेक्ट कर तापरे एहा को कॉपी करिवा पई कंट्रोल प्लस सी बटन को दबाओ तापरे पेस्ट करिवा पई कंट्रोल प्लस वी बटन को दबाओ एहा द्वारा सेई भली आ गोटे चित्र ड्रॉइंग शीट रे आसी जिवो एबे तुम्हार कर्सर को नै रोटेट ऑप्शन को क्लिक कर एवं सेइठारो फ्लिप हॉरिजॉन्टल उपरे क्लिक कर एहा परे एहा को नै एठारे रख
जो भाई भिडियो देखा जापर पुनर्बार तुम्हार कर्सर को नहीं कर्व टूल को सिलेक्ट कर एवं तापर ये गोटे लाइन यही भाव टाण तापर यह भाव बंका कर जो भाई भिडियो तुम्हें देखिपार से भाई आ गोटे लाइन यही टाणी यही जोड़ी दियो एवं यह बंका करने भाव यह कर्सर को रखी ऊपर को टाण यापर तुम्हार कर्सर किंबा पॉइंटर को नहीं ब्रश ऑप्शन भीतर चतुर्थ ब्रश टी सिलेक्ट कर एवं यह मध्य भाव गोटे गोटे बिंदु दियो जो भाई भिडियो देखा जावर गोटे गोटे बिंदु दियो यह द्वारा तुम्हें देखिपार गोटे कईर चित्र तैयारी हो जाएगी। एबे तुम्हें समस्ते जाओ एवं तुम्हें बहुत टूल व्यवहार करी निजे गोटे चित्र तैयारी करो एवं ता सहित कलर बॉक्स वन एवं कलर बॉक्स टू मध्य व्यवहार करो। वर्तमान तुम्हें तुम्हार पेंट फाइल को सेव करो एवं तुम्हार कंप्यूटर को बंद करो। आज क्लास रे तुम्हें समस्ते पूर्वरु जहाँ शिखी तहार अभ्यास करिल एवं आहुरी मध्य किछि चित्र तैयारी करिल। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।